अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आई होप आप सब ठीक होंगे। अल्लाह आपको खुश रखे, आबाद रखे, हमेशा हंसते मुस्कुराते रहें और मेरी वीडियोस को पसंद करते रहें। मेरे चैनल कुकिंग विद अनाया में खुशामदीद। तो आज की इस रेमेडी में मैं आपके साथ शेयर करूँगी कहवा बनाने का तरीका। गला ख़राब, नज़ला, खांसी है, उसके लिए बहुत ही ज़बरदस्त कहवा है। आजकल मौसम चेंज हो रहा है, इसकी वजह से बहुत से लोग बीमार हैं। ये मैंने खुद भी आजमाया हुआ है कहवा, बहुत ही ज़बरदस्त एक कहवा है। तो चलिए अपनी रेसिपी बनाना स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो गाइस, कहवा बनाने के लिए हमने 2 कप पानी के लिए हैं। ये देखिए, इस तरह से हमने 2 कप इसमें पानी के ऐड किए हैं। जब पानी थोड़ा गर्म हो जाए तब हम इसमें लहसुन ऐड करेंगे। 4 से 5 टुकड़े लहसुन के ऐड करेंगे। अब हम इसमें अदरक ऐड करेंगे इस तरह से। अब हम इसमें 2 तेज़पात ऐड करेंगे और हमने 5 मिनट के लिए इसे ढाँप के रख दिया था। अब हमने इसमें 1 टीस्पून ग्रीन टी ऐड कर दिया है। अब हम पानी को बॉईल आने देंगे। अब हम इसको थोड़ा सा मिक्स करेंगे इस तरह से। तो जी आप देख सकते हैं हमारा बॉईल आ चुका है। तो गाइस, हमारा कहवा बन के तैयार हो चुका है। अब हम इसे कप में ट्रांसफ़र करेंगे। ज़बरदस्त कहवा है, आप लोग क्लास में ट्राई कीजिएगा। तो गाइस, नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।